हेलो दोस्तों, मैं रामनिका गांधी। मैं एक होम्योपैथिक विशेषज्ञ हूँ और अब गर्मी का मौसम आ गया है। जब भी अचानक आप धूप में जाएं और धूप में जाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा सिर दर्द हो या आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो धूप की वजह से, तो आप तुरंत ही ग्लूनाइन 30 का प्रयोग करें। ग्लूनाइन 30 ऐसे सिर दर्द में बहुत ज़्यादा राहत देती है जब आप धूप लगने के बाद आपको यह सिर दर्द बढ़ जाता हो, आप कहीं जा रहे हो और तेज धूप आपके सिर पे लगी हो और उसके बाद सिर दर्द हुआ हो, तो याद रखें ग्लूनाइन बहुत ही चमत्कारिक दवा है जिसे फर्स्ट डोज लेने के बाद ही आपको आराम मिलेगा। ग्लूनाइन 30 ले धूप से लगने वाली सिर दर्द